आरआरबी पाठशाला में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सामान्य विज्ञान के कुछ क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे। ये हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 8 है। हम लोग हर प्रैक्टिस सेट में टोटल 30 क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए हम लोग आज स्टार्ट करते हैं अपना पहला क्वेश्चन को। हम लोग देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है कि क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, यानी क्वांटम सिद्धांत के किसने दिया था। पहला ऑप्शन है एडिसन, दूसरा ऑप्शन है न्यूटन, तीसरा ऑप्शन है मैक्स प्लांक और चौथा ऑप्शन है कूलम्ब। तो क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक जो थे वो मैक्स प्लांक साइंटिस्ट थे, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। हम क्वेश्चन नंबर सेकेंड देखते हैं कि पानी में हवा का बुलबुला किस तरह कार्य करता है। पहला ऑप्शन है उत्तल दर्पण, दूसरा ऑप्शन है अवतल दर्पण और तीसरा ऑप्शन है उत्तल लेंस और चौथा ऑप्शन है अवतल लेंस। हम जो पानी का बुलबुला देखते हैं वो इस तरह से पानी का बुलबुला रहता है, यानी वो क्या अवतल लेंस की तरह कार्य करता है, इसलिए इसका आंसर नंबर डी सही हो जाएगा कि पानी का बुलबुला अवतल लेंस की तरह कार्य करता है। हम लोग अगला क्वेश्चन नंबर 3 पे चलते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है कि मौसमी घटनाएं किस मंडल में घटती है। हमारा पहला ऑप्शन है क्षोभ मंडल, दूसरा ऑप्शन है आयन मंडल, तीसरा ऑप्शन है समताप मंडल और चौथा ऑप्शन है ओजोन मंडल। तो हम लोग जैसा कि जानते हैं कि ये हमारा अर्थ है और जो अर्थ के सबसे नज़दीक का लेयर है वो क्या मेरा है क्षोभ मंडल। यहाँ पे जो सबसे नज़दीक का जो लेयर है अर्थ के वो मेरा क्षोभ मंडल है और सारी मौसमी घटनाएं इसी रीजन में होती है जो अर्थ के सबसे नज़दीक है। इसके ऊपर का फिर लेयर जो है वो समताप मंडल है, इसके ऊपर फिर ओजोन मंडल, फिर आयन मंडल और सबसे लास्ट में बहिर्मंडल है। तो जितनी भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो सारी घटनाएं क्षोभ मंडल में होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी बार्क की स्थापना कब हुई थी। तो हमारा जो ऑप्शन है पहला 1952, दूसरा ऑप्शन है 1972, तीसरा ऑप्शन है 1913 और चौथा ऑप्शन है 1955। तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क की स्थापना 1955 ईस्वी में हुई थी, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। हम लोग चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। हमारा क्वेश्चन नंबर 5 है कि अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है। अक्रिय गैस मतलब जो इनर्ट गैस हमारी है, जैसे हीलियम, नियन, ये हमारी अक्रिय गैस है। तो इसकी खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है। इसका ऑप्शन है प्रिस्टले को, दूसरा ऑप्शन है रैमजे को, तीसरा ऑप्शन है शीले को और चौथा ऑप्शन है कैवेंडिश को। तो जो अक्रिय गैसों की खोज का श्रेय है वो रैमजे को प्राप्त है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हम लोग अगला क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं कि मलेरिया के कीटाणु की खोज किसने की थी। पहला ऑप्शन है रोनाल्ड रॉस, दूसरा ऑप्शन है इवानोवास्की, तीसरा ऑप्शन है इयान बिलकुट और चौथा ऑप्शन है एजी टॉन्सले। तो मलेरिया के कीटाणु की खोज रोनाल्ड रॉस साइंटिस्ट ने की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। हम लोग आगे चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 7 पे। हमारा क्वेश्चन नंबर 7 है कि वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाला यंत्र कौन है। पहला ऑप्शन है हाइड्रोमीटर, दूसरा ऑप्शन है हाइग्रोमीटर, तीसरा ऑप्शन है हाइड्रोफोन और चौथा ऑप्शन है मेगाफोन। तो जो वायुमंडल की आर्द्रता यानी ह्यूमिडिटी को जो मापता है उसका नाम हाइग्रोमीटर, उस यंत्र का नाम हाइग्रोमीटर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8 कि प्रकाश की चाल सबसे पहले किसने ज्ञात की थी। पहला ऑप्शन है एडिसन ने, दूसरा ऑप्शन है रोमर ने, तीसरा ऑप्शन है फैराडे ने और चौथा ऑप्शन है वेबर ने। तो प्रकाश की चाल सबसे पहले रोमर ने ज्ञात की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हम लोग अगला क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9। हमारा क्वेश्चन नंबर 9 है कि डीएनए की खोज किसने की थी। पहला ऑप्शन है बेंटिंग और बेस्ट, दूसरा ऑप्शन है रॉबर्ट कोच, तीसरा ऑप्शन है वाटसन एवं क्रिक और चौथा ऑप्शन है इवर्थ। तो डीएनए की खोज वाटसन एवं क्रिक साइंटिस्ट ने की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत कौन है। पहला ऑप्शन है क्षोभ मंडल, दूसरा ऑप्शन है समताप मंडल,
तीसरा ऑप्शन है आयन मंडल और चौथा ऑप्शन है बहिर्मंडल। तो वायुमंडल का जो सबसे ऊपरी परत है वो बहिर्मंडल है। अभी हमने कुछ ही देर पहले क्वेश्चन में देखा था कि पृथ्वी के जो सबसे नजदीक का लेयर है वो सबसे पहले क्षोभ मंडल आता है, उसके बाद समताप मंडल आता है, उसके बाद ओजोन मंडल आता है, फिर मेरा कौन आयन मंडल आता है 4 नंबर पे, और सबसे लास्ट में आता है वो मेरा बहिर्मंडल लेयर आता है। तो जो सबसे ऊपरी परत है वो मेरा बहिर्मंडल है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं कि फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक होता है। पहला यानी उसका लेंस कैसा होता है, पहला अवतल लेंस, दूसरा उत्तल लेंस, तीसरा उत्तल दर्पण और चौथा अवतल लेंस। तो जो फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक जिसे देखते हैं वो उत्तल लेंस होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 12 हम लोग देखते हैं कि अम्ल वर्षा मुख्यतया किस गैस के कारण होती है। अम्ल वर्षा को हम लोग एसिड रेन भी बोलते हैं। तो एसिड रेन मुख्यतः किस गैस के कारण होती है, यह पूछा गया है। ऑप्शन दिया गया है नाइट्रोजन N2, दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड CO2 और तीसरा है सल्फर डाइऑक्साइड SO2 और चौथा है CO कार्बन मोनोऑक्साइड। तो जो एसिड रेन अम्ल वर्षा जो है मुख्यतः वो SO2 के कारण होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13 के लाल रक्त का आकार कैसा होता है। जो हमारा रेड ब्लड सेल होता है उसका शेप कैसा होता है। पहला ऑप्शन है गोलाकार, दूसरा ऑप्शन है उतलाकार, तीसरा ऑप्शन है अनियमिताकार और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो जो हमारा लाल रक्त कण होता है उसका शेप गोलाकार होता है, इसलिए पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को रखा जाता है, यानी सरल सूक्ष्मदर्शी का जो यूज करते हैं उसमें वस्तु को कहाँ पर रखा जाता है, लेंस और प्रकाश के बीच, या फोकस के बाहर, या वक्रता केंद्र पर, या फिर इन्फिनिटी अनंत पर। तो जो सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को रखा जाता है वो लेंस और प्रकाश के बीच को रखा जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। हम लोग अगले क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है 15 के मीथेन का रासायनिक सूत्र क्या है। तो मीथेन का जो रासायनिक सूत्र होता है वो CH4 होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ये जो C2H6 है ये इथेन का रासायनिक सूत्र है, इसको हम लोग इथेन बोलते हैं, C2H6। इसी तरह से ये मेरा C2H4 है, तो ये मेरा किसका, इथीन का, ये मेरा इथीन का जो है वो रासायनिक सूत्र है। और C2H2 है वो मेरा इथाइन का, ETHYN, इथाइन का ये रासायनिक सूत्र है। तो हमसे क्वेश्चन में मीथेन का पूछा गया है, तो मीथेन का रासायनिक सूत्र CH4 है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं हम लोग कि डायनामाइट बनाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है नाइट्रोग्लिसरीन, दूसरा ऑप्शन है ओलिक अम्ल, तीसरा ऑप्शन है लैक्टिक अम्ल और चौथा ऑप्शन है मैलोइक अम्ल। तो डायनामाइट बनाने में जो गैस का यूज किया जाता है वो नाइट्रोग्लिसरीन का यूज किया जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। हमारा क्वेश्चन नंबर 17 है कि तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था। पहला ऑप्शन है मेंडल ने, दूसरा ऑप्शन है न्यूलैंड ने, तीसरा ऑप्शन है डेबेरेनियर ने और चौथा ऑप्शन है डार्विन ने। तो मैं एलिमेंट तत्वों का सबसे पहले क्लासिफिकेशन जो किया था वो न्यूलैंड साइंटिस्ट ने किया था। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं कि सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है। पहला ऑप्शन है NO, दूसरा ऑप्शन है CO यानी कार्बन मोनोऑक्साइड, तीसरा ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड CO2 और चौथा ऑप्शन है SO2 सल्फर डाइऑक्साइड। तो जो सोडा वाटर बनाने के लिए जो गैस का यूज किया जाता है वो कार्बन डाइऑक्साइड CO2 गैस का यूज किया जाता है। हम लोग अगले क्वेश्चन चलते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 19 है कि एक वयस्क मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा कितनी होती है। एक 3 से 4 लीटर पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन है 4 से 5 लीटर, तीसरा ऑप्शन है 5 से 6 लीटर और चौथा ऑप्शन है 6 से 7 लीटर। तो एक वयस्क मनुष्य में जो रक्त की मात्रा होती है वो 5 से 6 लीटर होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20 कि भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र कहाँ स्थित है। पहला ऑप्शन है पूना, दूसरा ऑप्शन है गोवा, तीसरा ऑप्शन है जयपुर और चौथा ऑप्शन है नासिक। तो जो भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र वो गोवा में स्थित है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 के पोलोनियम की खोज किसने की थी? पहला ऑप्शन है रदरफोर्ड, दूसरा ऑप्शन है हेनरी बेकुरल, तीसरा ऑप्शन है मैरी क्यूरी और चौथा ऑप्शन है रोंटगन ने। तो पोलोनियम की खोज जो की थी वो मैरी क्यूरी साइंटिस्ट ने की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाए, सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 हम लोग देखते हैं कि रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? पहला ऑप्शन है फाइब्रिनोजेन, दूसरा ऑप्शन है राइजोबियम लेग्यूमिनोसरम, तीसरा ऑप्शन है स्टेफाइलोकक्कस और चौथा ऑप्शन है नोनोकसारलोन। तो रक्त को जमाने में जो प्रोटीन उपयोग में आता है वो फाइब्रिनोजेन प्रोटीन उपयोग में आता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। हमारा क्वेश्चन नंबर 23 है कि न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? पहला ऑप्शन है जेम्स चैडविक, दूसरा ऑप्शन है न्यूटन, तीसरा ऑप्शन है रदरफोर्ड और चौथा ऑप्शन है आइंस्टीन। तो न्यूट्रॉन की जो खोज की थी वो जेम्स चैडविक साइंटिस्ट ने की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। हम लोग अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं कि चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी पर आने में लगा समय कितना है? 8 मिनट पहला ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन है 1.3 सेकेंड, तीसरा ऑप्शन है 5 सेकेंड और चौथा ऑप्शन है 8.3 मिनट। तो चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी पर आने में 1.3 सेकेंड लगता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 कि वायुमंडल की आर्द्रता मापी जाती है किस यंत्र से? हाइग्रोमीटर से या हाइड्रोमीटर से, या फिर तीसरा है बैरोमीटर से, या फिर चौथा ऑप्शन है अल्टीमीटर से। तो जो वायुमंडल की आर्द्रता यानी ह्यूमिडिटी मापी जाती है वो हाइग्रोमीटर यंत्र से मापी जाती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं कि परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? पहला ऑप्शन है जॉन मेंडल, दूसरा ऑप्शन है जॉन डाल्टन, तीसरा ऑप्शन है कोपरनिकस और चौथा ऑप्शन है रदरफोर्ड। तो जो परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था वो जॉन डाल्टन साइंटिस्ट ने किया था, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हम लोग अगले क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 के लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? जो आरबीसी है लाल रक्त कण, उसका निर्माण कहाँ होता है? पहला ऑप्शन है अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में, दूसरा ऑप्शन है प्लीहा में यानी स्प्लीन में, प्लीहा को स्प्लीन बोलते हैं, तीसरा ऑप्शन है यकृत में यानी लीवर में और चौथा ऑप्शन है हृदय में यानी हार्ट में। तो लाल रक्त का जो निर्माण होता है वो अस्थि मज्जा में होता है, इसे हम लोग बोन मैरो भी बोलते हैं। तो लाल रक्त कण का निर्माण जो होता है वो बोन मैरो यानी अस्थि मज्जा में होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 हम लोग देखते हैं कि मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? पहला है 150/90, दूसरा है 120/80, तीसरा है 100/50 और चौथा है 98/80। तो जो मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है वो 120/80 होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं कि चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा में लगा समय है। पहला ऑप्शन है 20 दिन, दूसरा है 27.3 दिन, तीसरा ऑप्शन है 18 दिन और चौथा ऑप्शन है 25 घंटा। तो चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा जो करने में जो समय लगता है वो 27.3 दिन लगता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हमारा 30वां नंबर क्वेश्चन है कि मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। पहला ऑप्शन है उत्तल दर्पण, दूसरा ऑप्शन है अवतल दर्पण, तीसरा ऑप्शन है समतल दर्पण और चौथा ऑप्शन है एक लेंस। तो मोटर गाड़ी के चालक के सामने उत्तल दर्पण लगा रहता है क्योंकि उसमें ऑब्जेक्ट का जो इमेज आता है वो बहुत छोटा आता है और वो बहुत ही बड़े एरिया को कवर करता है, इसलिए मोटर गाड़ी के चालक के सामने उत्तल दर्पण लगा हुआ रहता है। तो इस वीडियो में इतना ही। हम लोग अगले वीडियो में कुछ क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। थैंक यू।